बहुत बहुत स्वागत है। ये लेक्चर सीरीज हम आज से शुरू कर रहे हैं, जो लगातार 6 दिन तक चलेगी। हमारे प्रिंसिपल साहब ने इसको ज्वाइन करना था, लेकिन वो अभी मीटिंग में है। हमारे कॉलेज के अलग अलग विभाग से डॉक्टर गीता लखन पाल, डॉक्टर शोभिका मुकुल, डॉक्टर हरदीप कौर, डॉक्टर सभी लता यादव और भी बहुत सारे जुड़ रहे हैं और स्टूडेंट्स भी आ चुके हैं। इससे पहले कि अंकिता जी हमारे समक्ष अपने विचार रखें, उससे पहले मैं चाहूंगी कि हमारे कॉलेज की वरिष्ठ प्राध्यापिका गीता लखन पाल जी इस प्रोग्राम के बारे में चंद शब्द के। मैडम गीता जी, गीता मैम, गीता मैम आपका माइक म्यूट है। कैन यू हियर मी? कैन यू हाँ हियर मी? जी, यस यस, हाँ जी, ओके, थैंक यू वेरी मच जसविंदर कौर मैडम जी टू इनवाइट मी टू स्पीक अ फ्यू वर्ड्स। आई वुड लाइक टू बिगिन विथ एक्सटेंडिंग अ वेरी वार्म वेलकम टू मैडम अंकिता जैन, and I want to thank her for agreeing to address us, that is staff and students, and I would extend a warm he is busy so he will cannot come and join the meet is dhara se uthte kadam. आवाज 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 हाँ जी, प्रॉब्लम आवाज है। नहीं आ एक रही मिनट है। एक मिनट, मैं दूसरे से ज्वाइन करके देखती हूँ। ओके ओके, ओके, कैन यू हियर मी नाउ? हाँ जी, यस, म्यूट है। माइक माइक म्यूट है मैडम, आवाज नहीं आ रही आपकी। हाँ जी, अब आएगी। हाँ, अब कही है। The purpose of this talk series is to sensitize the students regarding how they can come out into the world and establish themselves. It is one thing to know that, yes, there is something called gender equity, there is something called gender equality, but it is something else to work towards achieving that gender equity and achieving that gender equality. I believe, I personally do believe that you don't have to do something very big to achieve this gender equity or gender equality. We need to take some small steps. We need to take some very small steps to become empowered. And to become empowered economically so as to achieve our freedom and independence. Freedom and independence are very complex words. So I would like to say not to be dependent, to become, not to be a dependent on anyone. When I say freedom and independence, there are so many other factors involved in it, right? But to become, not to be dependent also entails certain responsibilities. We have to be conscious of his responsibilities and a certain skill sets. We need certain skill sets. Only then we can establish our economic independence. Economic independence is, I would say, a major thrust area, because education is coming to girls. Women
are being educated, but when they go out into the world, they have to achieve economic independence. And to say that there are no jobs, it's a reality. It's a reality. But how do we tackle with this reality? We can tackle with this reality by becoming self-employed, by taking small steps, by doing something small to establish ourselves, establish our non-dependent status, you know. So this talk series is based on whether I may be very good poet, but how to project myself as a poet? How do I come out into the public domain and establish myself as a poet, or for that matter, as a writer? How do I establish myself as a writer? These days on the social media, there are so many venues where we can establish ourselves as a content writer or as a writer. And so this series is basically emphasizing upon developing skills, and primarily it is focusing on the social media writing skills and the content content development skills. And believe me, students, believe me, there is a lot of scope in content writing. Content writing likh ke hum kafi kuch acha kar sakte hain apne liye bhi aur apne samaj ke liye bhi, par uske liye hame learning बहुत ज़रूरी है. अपने विचार तो हमें अपने लिए तो पता होने चाहिए कि मेरे विचार स्पष्ट रूप से क्या हैं और मैं क्या विचार अपने प्रकट करना चाहती हूँ. जिन विचारों को मैंने प्रकट करना है वो मेरे लिए क्लियर होने चाहिए, और सिर्फ वो मेरे विचार नहीं होने चाहिए, उसके ऊपर कुछ अध्ययन भी होना चाहिए. जब तक उसके साथ अध्ययन नहीं होगा तो हम क्या करेंगे कि जो हमने लिखा है, सॉरी, जो हम पढ़ रहे हैं उसे ही हम सच मान लेंगे. हमें अपनी क्रिटिकल थिंकिंग भी डेवलप करनी है कि उसके बेसिस पे हम जो लिख रहे हैं वो क्रिटिकल थिंकिंग में रूटेड होना चाहिए, हम जो पढ़ रहे हैं वो हमें क्रिटिकल थिंकिंग उस पे अप्लाई करना चाहिए, ताकि हम एक समझदार नागरिक बने और इस सोशल मीडिया में जो अपना कंटेंट है उसे अच्छी तरह हम प्रस्तुत कर सकें. We can present ourselves and we can become effective writers, and I would say more importantly, effective readers. And of course, all this, the gender element is extremely important. It is not hearsay that I am going to believe in. I am going to do fact finding. I am going to develop my idea, and then I am going to come into the social media as a reader or as a writer. So this series is an attempt by bringing people who are practicing this, people who are bloggers, who are journalists, who are writing, to come and interact with you so that you can learn from their experience. So dhara se uthte kadam is prithvi ke sath jud ke jo hum aage tarakki karna chahte hain wo hamara maksad hai. That is our aim. So with this, I thank Jaswinder Kaur madam for taking this initiative. It was her brainchild, and it is her work that has brought this talk series into existence, and it is being inaugurated today. I congratulate her and her team, and I also congratulate Shobhika Mukul madam for being the inspiration behind this talk series, and a very warm welcome to Ankita Jain. So welcome, and I'm sure you will all enjoy the talk. All the best to you. Happy learning. Thank you. Thank you Geeta ma'am. जैसे कि इस कार्यक्रम के बारे में गीता मैडम ने काफी कुछ हमें बता भी दिया है, तो इसी को आगे बढ़ाते हुए, जैसे कि हमें पता है कि आधी दुनिया जिसे कहा जाता है वो स्त्री है. जब वो जन्म लेती है एक बेटी के रूप में, फिर बहन बनती है, और उसके बाद रिश्तों का एक सिलसिला चल निकलता है. वो पत्नी बनती है, बहू है, सास है, फिर उसके आगे और भी बहुत कुछ है. इसके साथ वो गृहिणी है, वो काम काज स्त्री है,
वो समाज सुधारक है, आगे आप इसको जितना मर्जी आगे ले जाइए वो एड ऑन होता चला जाएगा। तो जिस प्रकार स्त्री अपने जीवन में इतने सारे रिश्ते बखूबी निभाती है, बेटी बनकर, बहन बनकर, पत्नी बनकर, बहू बनकर, सास बनकर, या जो अपने वर्क प्लेस पे वो काम करती है, इतने रिश्तों के बीच में उसकी एक अपनी स्मिता होती है, उसका एक अपना व्यक्तित्व है, जिसके भी इसी तरह अलग अलग रंग है जैसे कि रिश्तों के हैं। और ये रंग जो है स्मिता के अलग अलग विभिन्न भिन्न क्षेत्रों से हमारे सामने आते हैं, तो उन्हीं में से एक रंग हमारे सामने प्रस्तुत करने के लिए अंकिता जैन जी आई हैं, जो कि सोशल मीडिया पे ब्लॉगर हैं। इनका एक छोटा सा परिचय मैं आप सबको दे दूं कि अंकिता जी मध्य प्रदेश से हैं, इनकी शिक्षा जो है मध्य प्रदेश से हुई है, लेकिन ये अभी छत्तीसगढ़ में रहती हैं। ये सिर्फ ब्लॉगर नहीं है, ये लेखिका भी हैं, इनकी 3-4 पुस्तकें आ चुकी हैं। उसके अलावा ये ब्लॉग लिखती हैं, ये वीडियोस बनाती हैं, ब्लॉगर भी हैं, और उसके साथ ऑर्गेनिक खेती भी करती हैं। आप ये देखिए कि छोटे से परिचय में कितनी बातें हम देख रहे हैं अंकिता जी के बारे में, जबकि उनकी उम्र जो है ना इतनी ज्यादा नहीं है, बहुत छोटी उम्र है, लेकिन रिश्तों के साथ उनकी जो व्यक्तित्व की खूबियां हैं वो हमें ज्यादा नजर आ रही हैं। इवन जब मैंने उनकी पुस्तकों के टाइटल देखे तो वो भी डिफरेंट तरह के थे। उसमें कहानी संग्रह है जैसे ऐसी वैसी औरत, या बहेलिए, या एक उन्होंने गर्भवती स्त्री पर लिखा मैं से माँ तक, एक उनकी पीछे किताब जो है शायद रिसेंटली आई है किसान आंदोलन, किसान के ऊपर है जो जमीनी स्तर पर है, हालांकि ये दिखा भी रही है और है किसान, यस। तो ये बाई चांस है कि अभी किसान आंदोलन चल रहा है, उसका मुद्दे भी चल रहे हैं और ये उसमें जो है काफी प्रासंगिक लग रही है। लेकिन आज अपने इन सभी जो अनुभवों से निकलते हुए अंकिता जी हमारे साथ जो बात करेंगी एज अ ब्लॉगर करेंगी, क्योंकि हमारी युवा पीढ़ी के जीवन में सोशल मीडिया एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। उन्हें लगता है कि अगर हमारे पास मोबाइल नहीं है या नेटवर्क नहीं है तो पता नहीं जीना कैसे होगा, सांस आए ना आए, लेकिन मोबाइल और नेटवर्क जो है ना वो कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उसके बिना तो जीवन ही अधूरा है। क्योंकि हम इस हमारा दौर ऐसा नहीं रहा था, हम बिना मोबाइल के ही जीते आए हैं और अब यहाँ तक पहुंचे हैं, लेकिन आज की पीढ़ी शायद इसके बिना नहीं जी पाती। तो ये सोशल मीडिया ने हमें पिछले कुछ 10-12 सालों में बहुत कुछ दिया है, उसमें एक ब्लॉग भी है, ब्लॉग भी है, तो उसी के माध्यम से अंकिता जी हमारे साथ जो है अपने अनुभव साझा करेंगी। अंकिता जी आपका बहुत बहुत स्वागत है, अब मंच आपके हवाले है। थैंक यू मैम। सबसे पहले तो आपका और पूरे कॉलेज प्रशासन का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मुझे यहाँ बोलने का मौका दिया, क्योंकि हम जैसे लोगों को ये इसलिए खुशी नहीं देता कि हमें किसी बड़े कॉलेज में बोलने का मौका मिल रहा है, इसलिए खुशी देता है कि जो छोटी सी जिंदगी में थोड़े बहुत भी अनुभव हमने समेट पाए हैं उनसे हमारे पीछे जो लोग आ रहे हैं उनको थोड़ा बहुत रास्ता दिख जाए कि हम क्या करें, क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजिंग समय होता है एक ऐसी पीढ़ी के लिए। जब हम लोग भी 21-22-25 साल के होते थे तो हमें लगता था कि क्या किया जाए, एक छोटी सी इच्छा होती है मन में कि कुछ ऐसा करना है जिससे लोग हमें पहचाने, लोग हमें जाने, लोग हमारा नाम जाने। हम नौकरी पाना चाहते हैं, ये सही बात है, क्योंकि पढ़ाई लिखाई करने के बाद हमें सबसे पहले जरूरत होती है नौकरी की आत्मनिर्भरता के लिए, लेकिन उसके साथ साथ एक और इच्छा होती है कि हम अपनी पहचान कैसे बनाएं। इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि ये इच्छा हर व्यक्ति के अंदर होती है, तो वो पहचान बनाने के लिए हम कौन से रास्ते अपनाते हैं, सही रास्ते अपनाते हैं या गलत रास्ते अपनाते हैं, और वो सही है या गलत ये हम कैसे चूज करें। तो ये छोटे छोटे से जो अनुभव है इनको बांट लेने के लिए भी बोलना जरूरी होता है, और आपने मुझे यहाँ बोलने का मौका दिया है इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ब्लॉगिंग जो है वो आज के टाइम में बहुत ईजी हो गई है,
उसका कारण है कि आज हमारे पास बहुत सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं जहां लोग लिख सकते हैं, जहां लोग अपनी बात रख सकते हैं और उससे पैसा भी कमा सकते हैं। लेकिन आज से 10 साल पहले, 2010 में जब मैंने ब्लॉगिंग शुरू की थी, तब ये इतना पॉपुलर नहीं था। मेरी सबसे पहली जो राइटिंग पोस्ट हुई थी वो एक कविता करके कोई वेबसाइट थी, उस पे मैंने पोस्ट किया था, और वो मुझे बहुत बड़ी बात लगती थी कि वाह, मेरी एक अपना लिखा हुआ मेरे अपने दायरे से बाहर निकल के कहीं गया। हमारे पास उस टाइम सोशल मीडिया का दौर शुरू हुआ था, उसने परवान चढ़ना शुरू हुआ था कह सकते हैं। आ तो बहुत पहले किया था, लेकिन 2009-10 में ये फेसबुक बहुत ऊपर बढ़ने लगा था, तो मैंने वहीं से लिखना शुरू किया। और जब लोगों ने देखा, सराहा, पढ़ना शुरू किया, तो उन्होंने सजेशंस देने शुरू किए कि आप फलां जगह अपनी चीज भेज दो, आप वहां अपनी चीज भेज दो, वहां पब्लिश हो जाएगा। अलग अलग ग्रुप्स में मुझे जोड़ना शुरू किया, तो उससे मेरी नॉलेज का दायरा बढ़ा कि मैं लिख रही हूँ तो उससे मैं लिख के कुछ और जगह भी पहुंचा सकती हूँ अपनी चीज। आज ये सुविधाएं थोड़ी सी बेहतर हो गई हैं क्योंकि हमारे पास बहुत सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं जिनमें हम लिख सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं। जिनसे कंटेंट राइटिंग और ब्लॉगिंग दोनों थोड़ी सी अलग चीज हैं। ब्लॉगिंग में आप अधिकांश तो अपने अनुभव लिख रहे होते हैं, अपने आसपास की चीजों के अनुभव लिख रहे होते हैं। आप कोई एक सब्जेक्ट चूज कर लेते हैं, कोई पॉलिटिक्स पे ब्लॉगिंग करता है, कोई फार्मिंग पे ब्लॉगिंग करता है, कोई सोशल इश्यूज पे ब्लॉगिंग करता है, कोई फीमेल इश्यूज पे ब्लॉगिंग करता है। तो ये अलग अलग स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हमको चूज करने पड़ते हैं। और जो कंटेंट राइटिंग होती है उसमें हमें सब्जेक्ट्स दिए जाते हैं। जब हम किसी डिजिटल प्लेटफॉर्म के लिए अगर कंटेंट राइटिंग करना चाहते हैं तो वो लोग हमें प्रोवाइड कराते हैं कि आप ये हमारे इतने सब्जेक्ट्स हैं, इनमें से कोई एक चूज कर लीजिए, उस पर आपको कंटेंट राइटिंग करनी है। तो उसमें आपका दायरा थोड़ा सा बंद जाता है, लेकिन ब्लॉगिंग में आप खुद को खोल सकते हैं, बशर्ते आप जिस प्लेटफॉर्म के लिए लिख रहे हो उसकी वैसी नीतियां ना हो कि वो आपको सब कुछ लिखने ना दें। तो मैंने फेसबुक से और अपनी खुद की वेबसाइट अंकिताजैन.in से ब्लॉगिंग शुरू की थी 2010-2012 में, और वहां से मैंने लिखना शुरू किया। जब मैंने लिखना शुरू किया तो मुझे वाडी राइटर्स एंड आर्ट डायरेक्टर्स का एक ग्रुप हुआ करता था उस टाइम पे फेसबुक पे, उसमें किसी ने जोड़ दिया और मुझसे कहा गया कि इसमें आप अपनी राइटिंग पोस्ट करते रहा करो। तो मैंने वहां अपनी राइटिंग पोस्ट करनी शुरू की, और उसमें कई सारे राइटर्स, कई सारे आर्ट डायरेक्टर्स, फिल्म डायरेक्टर्स भी हुआ करते थे जो बिल्डअप डायरेक्टर्स थे, जो स्टैब्लिश नहीं, जो खुद भी अपने लिए जगह बना रहे थे। तो वो उन लोगों को भी ऐसे लोग चाहिए होते थे जिन्होंने लिखना शुरू किया, जो कम पैसों में काम कर सके। तो वहां मुझे सबसे पहला कह सकते हैं कि फाइनेंशियल ऑफर उसी ग्रुप से मिला था। मुंबई की एक डायरेक्टर है कमल रघानी करके, और उन्होंने मेरी राइटिंग को पसंद किया, मेरे पेजेस वगैरह देखे और मुझसे कहा कि उनकी एक फिल्म बन रही है, उसके लिए मुझे लिरिक्स लिखने हैं। तो मैंने उनके लिए 5 गीत लिखे और वो मेरा पहला पेड वर्क था 2011 में। तो आप जब अपना पहला पेड वर्क होता है, वो भी तब जब आप नौकरी छोड़कर इस फील्ड में आए हो, तो खुशी मिलती है। क्योंकि मैं टोटल डिफरेंट फील्ड से थी, मैं साइंस बैकग्राउंड से थी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में रिसर्च एसोसिएट थी, कहाँ मैं रिसर्च वैज्ञानिक बनने के सपने देख रही थी, और कहाँ वो सब छोड़ छाड़ के, कॉलेज की नौकरी छोड़ के, और मैं राइटिंग में आ गई। लेकिन जब आप कुछ छोड़ के, जो बहुत इस्टेब्लिश्ड है, जिसमें आपने जीवन के 7 साल लगा दिए पढ़ने लिखने में, नौकरी में, रिसर्च में, सब में, वो छोड़ के जब आप किसी नए बैकग्राउंड में आते हैं, तो आपकी सबसे बड़ी चिंता यही होती है कि कमाएंगे कैसे। क्योंकि घर वाले आपसे यही उम्मीद कर रहे हैं कि आपने अगर इतना पढ़ा लिखा है तो आपकी अच्छी इनकम होनी चाहिए, इनकम सोर्स अच्छा होना चाहिए, उन्होंने आप पे इतना समय और इतना पैसा लगाया, तो उनकी इच्छा भी जायज है, उसमें कुछ गलत नहीं है कि वो आपसे उम्मीद करें कि आप कोई अच्छी नौकरी करें। लेकिन अगर आप वहां खुद को नहीं इस्टेब्लिश कर पा रहे हैं, आपका मन वहां नहीं लग रहा है और आप कोई नई चीज करना चाहते हैं, स्पेशली राइटिंग, तो आपको थोड़ा सा खुद को धैर्य और संयम देने की जरूरत है, ये समझाने की जरूरत है कि आप किस दिशा में जाएं जिससे आप कमा भी सकें। सोशल मीडिया, फेसबुक, ये सब अच्छा है लिखने के लिए, लोगों को आकर्षित करने के लिए, अपनी जगह बनाने के लिए, लेकिन उसके अलावा क्या, पैसा कैसे कमाओगे? और अगर आप पैसा नहीं कमा रहे हो तो वो थोड़ा सा डिस्टर्बिंग हो जाता है खुद के लिए भी और फैमिली के लिए भी।
क्योंकि आत्मनिर्भरता इकोनॉमिकली फाइनेंशियली बहुत ज्यादा जरूरी है लड़कियों के लिए तो खासकर। अगर आपके हाथ में अपना पैसा नहीं आ रहा है तो आपको एक एक पैसे के लिए डिपेंडेंट होना पड़ता है। आप जब तक शादी नहीं हुई तब तक पिताजी से मांगते रहो, फिर शादी हो गई तो पति से मांगते रहो, और वो मांगना बहुत बुरा लगता है कई बार खुद को कि एक एक चीज के लिए हमें पैसे मांगने पड़ रहे हैं, उसका हिसाब देना पड़ रहा है। तो वो जो कमाई का जरिया है वो आप कैसे कैसे कमाएंगे उससे, उस ब्लॉगिंग से कैसे कमाएंगे? तो आपको अपना दायरा बढ़ाना होगा, आपको ये देखना पड़ेगा, सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि आप क्या क्या लिख सकते हैं। अगर आप अपने मन का लिखना चाहते हैं तो आपके पास ब्लॉगिंग और किताबें लिखना दो ऑप्शन है। और अगर आप कमाना भी चाहते हैं तो आप कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं या अलग अलग अप्रोचेस हैं। जैसे मैंने जब पहली बार लिखा, लिरिक्स वगैरह लिखे, तो उससे जो पैसा आया उसके बाद आगे मैं लिरिक्स वगैरह लिख सकती थी, लेकिन उसके लिए बॉम्बे जाना पड़ता। मुझे सभी ने ये सलाह दी कि आप दूर, मुंबई से दूर रह के इस फील्ड में बहुत आगे नहीं जा सकते, आपको बॉम्बे सेटल होना पड़ेगा। और मैं उस टाइम इस सिचुएशन में नहीं थी कि मैं बॉम्बे सेटल हो जाती। तो फिर मैंने सोचा कि अब आगे क्या, अगर बॉम्बे नहीं जा सकते तो अब किस तरीके से पैसा कमाया जाएगा? तो मैंने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे, अखबारों में और बहुत सारी जगह लिखने के लिए अप्रोच लगानी शुरू की। कुछ जगह मैंने घोस्ट राइटिंग भी की, जहां मैं कंटेंट उनको तैयार करके देती थी और मुझे उससे पैसा मिलता था। फिर 2014 में मैंने रेडियो प्लेटफॉर्म्स पे अप्लाई करना शुरू किया, उनके लिए कहानियां लिखना एक अच्छा ऑप्शन था, और उसमें मुझे ये आज़ादी थी कि मैं अपने आप से सब्जेक्ट चूज कर सकती थी और उससे मुझे पैसा भी रेगुलर मिलने लग गया था। तो 2014 में फिर मैंने जो इंडिया के सबसे पॉपुलर रेडियो शोज हैं, यादव का इडियट बॉक्स विथ नीलेश मिश्रा और यूपी की कहानियां, बिग FM के दो शोज हुआ करते थे, ये अभी भी चलते हैं। तो 2014 से 2016 तक मैंने उनमें कहानियां लिखी, वो मेरी रेगुलर इनकम सोर्स का वो बन गया कि हाँ महीने में चार कहानियां लिखनी है और चार कहानियों के लिए पैसे मिल जाते हैं। तो वो एक फिक्स्ड इनकम सोर्स हो गया कि इसके, ये तो हम कर ही रहे हैं, इसके अलावा हम कुछ चीजें और कर सकते हैं। जब हाथ में पैसा आने लगता है तो थोड़ी तसल्ली मिलती है कि हाँ भाई ठीक है, अब कुछ और भी लिखा जा सकता है। और ये सब करते हुए साथ साथ मैं अखबारों को आर्टिकल्स भेजती थी, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे कंटेंट राइटिंग करती थी, घोस्ट राइटिंग, किसी की एडिटिंग होती थी तो वो भी कर देती थी। इससे मुझे साइड इनकम मिलती रहती थी, किसी किताब की एडिटिंग कर दी तो उससे मुझे 8-10 हज़ार रुपए मिल जाते थे एक किताब के एडिटिंग करने के लिए, छोटा मोटा ट्रांसलेशन का काम कर दिया। तो ये सब पैरेलल ही चलाना पड़ेगा। अगर आप सोच रहे हैं कि आपने अभी तक कुछ भी नहीं लिखा है और आपको ब्लॉगिंग में अपने लिए जगह बनानी है, तो आप सिर्फ आज के टाइम में दो चीजें हैं, हमें बहुत सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हो गए, ये सहूलियत है, लेकिन उन बहुत सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पे लिखने वाले भी बहुत सारे हो गए हैं। तो हम अपनी जगह कैसे बनाएंगे? अपनी जगह बनाने के लिए सबसे पहले आपको चूज करना पड़ेगा अपना सब्जेक्ट जो अलग हो, और अलग अगर सब्जेक्ट बहुत नया नहीं है तो आपके लिखने का तरीका ऐसा हो जो दूसरों से अलग हो, ताकि आप जिस प्लेटफॉर्म को टारगेट कर रहे हैं वहां आप उनको ये समझा सकें कि आपका जो कंटेंट है वो सिर्फ आप ही दे सकते हैं, कोई और आपके जैसा नहीं लिख सकता। तो इसके लिए आपको थोड़ा गहराई में उतर के सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि मैं कैसे खुद को दूसरों से अलग बनाऊं। ये दो तरीके हैं। और इसके अलावा बाकी सोशल मीडिया पे आप लिख के अपने लिए माहौल बना सकते हैं, अपनी खुद की वेबसाइट बनाना आजकल बहुत इजी हो गया है, वहां से कर सकते हैं। ललन टॉप, आई चौक, ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स, आई चौक पे मेरे रेगुलर कॉलम्स आ रहे हैं। 2016 से मैंने ललन टॉप पे कॉलम लिखना शुरू किया, वहां से मेरे कॉलम जब पसंद किए गए तो प्रभात खबर जो प्रिंट न्यूज़पेपर है बहुत बड़ा नॉर्थ ईस्ट का, वहां पे मेरे कॉलम चले, करीब 67 आर्टिकल्स के कॉलम चले। तो वो मेरा पेड वर्क था, वो रेगुलर वीकली कॉलम हुआ करते थे। जब उनमें लोगों ने पढ़ना शुरू किया तो मधुरिमा, दैनिक भास्कर और भी बहुत सारे आर्टिकल्स लिखने के लिए, कॉलम लिखने के लिए कॉल्स आए, और उनमें मैंने पेड वर्क किया सारा। तो ये ऐसी चीजें हैं जो पैरेलली चलती हैं ब्लॉगिंग के साथ साथ। आप ब्लॉगिंग में, मैं ब्लॉगिंग में जो करती हूँ रेगुलर बेसिस पे सोशल मीडिया पे या अपनी वेबसाइट पे, वो सोशल इश्यूज हैं कम्प्लीटली, वुमेन बेस्ड होते हैं, बच्चों के लिए होते हैं, समाज के लिए होते हैं। लेकिन जो पैसे कमाने की चीजें हैं जो हम दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे करते हैं, वो टारगेट सब्जेक्ट्स होते हैं कि हमें
किस सब्जेक्ट को लिखना है, या हम कैसा उस अखबार को किस तरह के सब्जेक्ट्स की जरूरत है। न भारत गोल्ड, न भारत टाइम्स का जो अभी लास्ट ईयर जो एक वेबसाइट रिलीज हुआ था, उनके लिए मैंने विमेन बेस्ड आर्टिकल्स लिखे। अभी पत्रिका के लिए, उसके नेशनल एडिशन के लिए मैं मंथली एडिटोरियल लिख रही हूँ, वो विमेन बेस्ड होता है मोस्टली। तो ऐसे मेरी जर्नी शुरू हुई और अब यहाँ तक पहुंची है कि मैं एक नेशनल लेवल के अखबार के लिए एडिटोरियल लिख रही हूँ। तो ये बहुत सारी चीजें हमें ब्लॉगिंग के साथ साथ पैरेलली करनी होती हैं, बहुत सारी चीजें हमें चलानी पड़ती हैं जो हमारी, अगर हम कम्प्लीटली इस फील्ड में आना चाहते हैं तो, अगर पैरेलली हमारा कोई इनकम सोर्स है, हम कोई नौकरी कर रहे हैं, हम कोई काम कर रहे हैं, वहां से पैसा आ रहा है रेगुलर बेसिस पे, तो आप कुछ समय के लिए बिना राइटिंग में कमाए भी ब्लॉगिंग कर सकते हैं। एक दो साल में जब लोग आपको पढ़ने लगेंगे, पहचानने लगेंगे और समझने लगेंगे कि आपका लिखा वाकई बहुत इफेक्टिव है, तो आपको अपने आप ही स्पेस मिलने लगेगी पेड वर्क की, पेड ब्लॉगिंग की। लेकिन अगर आप कंप्लीटली ब्लॉगिंग में जाना चाहते हो और अर्न भी करना चाहते हैं, तो स्टार्टिंग में हो सकता है कि आपको थोड़ा बहुत ना मिले पैसा वैसा, लेकिन अपनी जगह बनाने के लिए आपको लगे रहना पड़ेगा और एक साथ चार पांच जगह हाथ पर मारते रहने पड़ेंगे ताकि आपको आपका पैसा मिलता रहे अलग अलग जगह से। जैसे अंकिता जी आपने कहा कि आपने रेडियो के लिए कहानियां लिखी, तो रेडियो के लिए कहानियों का जो ना टाइम लिमिट होता है, भाई 15 मिनट होगा या 20 मिनट होगा, तो टाइम के दायरे में रह के कहानी सोचना फिर उसको लिखना, ये कैसे संभव हुआ, ये कैसे आपने इसको स्किल को डेवलप किया अपना, इस बारे में बताइए। ये बहुत वाकई बहुत टफ काम था मेरे लिए। बचपन में कभी राइटर नहीं बनना चाहती थी, मेरा ऐसा कोई सपना नहीं था ऑनेस्टली कि मैं बड़े होकर राइटर बनूंगी या मैं बहुत पॉपुलर लेखक बनूंगी, ऐसा दूर दूर तक मेरा कोई सपना नहीं था। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने फेसबुक पे भी एक पोस्ट लिखी थी कि मेरी जिंदगी में बहुत डिफरेंट चीजें हुई। सन 2000 में मैं पहली बार घर से बाहर स्टेट लेवल खेलने गई एथलेटिक्स में, 8th में पढ़ती थी, और उस टाइम पे मैं एक एथलीट बनना चाहती थी क्योंकि मेरा स्टेट लेवल लगा था, मैं स्पोर्ट्स में जाती थी बाहर खेलने, और फैमिली ने भी भेज दिया कि चलो भैया स्टेट लेवल लगा है तो भेज देते हैं। तो सन 2000 में मैं एक स्पोर्ट्स पर्सन बनना चाहती थी, फिर वो उस फील्ड में कैरी ऑन नहीं कर पाई क्योंकि उसके लिए बहुत सारी चीजें चाहिए, और मिडिल क्लास फैमिलीज में वैसे भी यही मान लिया जाता है कि स्पोर्ट्स में लड़कियों के लिए कोई करियर ऑप्शन नहीं है, ज्यादा उनको उतना सपोर्ट नहीं मिलता है। तो धीरे धीरे मैं साइंस की तरफ मुड़ी, और 2010 आते आते मैं एक रिसर्च साइंटिस्ट बनना चाहती थी क्योंकि उसमें मैंने काफी अच्छा काम कर लिया था, पढ़ाई कर ली थी, अच्छे नंबरों से पास हो गई थी, एमटेक की डिग्री हासिल कर ली थी, सीडेक पुणे जैसे संस्थान में मैं काम कर रही थी, बंसल कॉलेज में मुझे नौकरी मिल गई थी, तो तब तक मैं रिसर्च फील्ड में जाना चाहती थी। लेकिन वो कहते हैं ना कि आपकी किस्मत जहाँ होती है वहां पहुंच ही जाते हैं। फिर जो चेंज आया सबसे बड़ा वो ये आया कि मैंने ये महसूस किया कि मैं बंद के काम नहीं कर सकती, मतलब मेरे लिए नौकरी करना ठीक है, मैं नौकरी कर लूंगी, बच्चों को पढ़ा लूंगी, 7 महीने मैंने पढ़ाया इंजीनियरिंग कॉलेज में और काफी अच्छा रिजल्ट भी दिया, लेकिन वहां जो बंधन थे कि आपको ऐसे ही पढ़ाना है, आपको इसी तरह पढ़ाना है, आपको यही काम करने हैं, आपको ऐसे ही करना है, तो वो जो फिक्स लाइंस होती हैं मैं उसके साथ नहीं चल सकती, मुझे कुछ ऐसा काम करना है जिसमें मैं फ्री रह के काम कर सकूं या अपने मन की बात कह सकूं, तो वो ऑप्शन मुझे मिल रहा था राइटिंग में। वहां से मैंने लिखने के बारे में सोचना शुरू किया और 2012 में एक स्टोरी राइटिंग कॉम्पिटिशन हुआ था इंटरनेशनल लेवल पे जो वर्ल्ड हिंदी सेक्रेटेरिएट मॉरिशस ने कराया था, उसके बारे में मुझे पता चला और मैंने कहानी लिखी और वो कहानी टॉप 10 में सिलेक्ट हुई, और पहली बार मेरी लिखी किसी कहानी से मुझे $100 का चेक आया, तो वो चेक मेरे लिए बहुत बड़ी उम्मीद बना कि अपन लिख तो सकते हैं, लिख के कमा भी सकते हैं क्योंकि हमारा लिखा लोगों को इफेक्ट कर रहा है। इंटरनेशनल लेवल पे अगर कोई स्टोरी राइटिंग कॉम्पिटिशन होता है और आप 7th पोजिशन भी पा जाते हैं, टॉप 10 में आ जाते हैं, और आपको एक विदेश से एक $100 का चेक आता है, तो ये 22-23 साल की लड़की के लिए बहुत बड़ी बात होती है। वो सोचती है कि हाँ यार आप कुछ कर सकते हो, आप कमा सकते हो लिख के। तो वहां से मैंने लिखना शुरू किया और फिर मैंने ये खोजना शुरू किया कि
कौन कौन से ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे कहानियां बेची जा सकती हैं, कहानियां लिख के उनसे पैसा कमाया जा सकता है। तो अखबार थे, लेकिन अखबार में उतना रेगुलर नहीं था, कोई भी ऐसा अखबार या मीडिया प्लेटफॉर्म उस टाइम नहीं था जो रेगुलर बेस पे स्टोरीज ले रहा हो और उनके पैसे दे रहा हो। रेडियो सिर्फ एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जहाँ रेगुलर बेस पे कहानियां सुनी जा रही थी, उनके पैसे दिए जा रहे थे। तो मैंने उसको टारगेट करना शुरू किया और अपनी कहानियां भेजना शुरू किया, और उसमें भी लंबा समय लगा। ऐसा नहीं था कि मैंने 2013 एंड में शायद मैंने बिग एफएम का जो शो था उसमें अपनी कहानी भेजना शुरू की, और फिर वहां से मुझे जो रिस्पांस मिला उस पूरे रिस्पांस में और मेरी पहली कहानी ऑन एयर होने में करीब 10 महीने का टाइम लग गया था। 2014 अक्टूबर या नवंबर में मेरी पहली कहानी ऑन एयर हुई थी। तो वो जो बीच का समय था उसमें मैंने उनको कहानी भेजी, फिर उन्होंने बताया कि उनकी कहानियों का फॉर्मेट क्या होता है, क्योंकि उसमें बीच में एड भी आते हैं और एड से पहले जो आपका सेगमेंट खत्म हो रहा है वो ऐसा होना चाहिए कि लिसनर वहां जुड़ा रहे। तो वो सीखना कि हर सेगमेंट इतने वर्ड्स का होता है, 900 वर्ड का एक सेगमेंट होता है, 600 वर्ड का एक सेगमेंट होता है, आप एक घंटे की कहानी लिख रहे हैं कि आप 20 मिनट की कहानी लिख रहे हैं, कितने ब्रेक्स होंगे कहानी में, कितने ब्रेक्स में आपको कहानी खत्म करनी है, और कहानी क्योंकि लिसनर लिसनिंग वाली चीज है तो उसमें हम बहुत ज्यादा डार्क नहीं लिख सकते, हमें होपफुल रहना है, पॉजिटिव रहना है, चीयरफुल स्टोरी लिखनी है। तो ऐसी बहुत सारी चीजें सिखाई जाती थी हमको। पहली कहानी भेजने के बाद ऐसी बहुत सारी चीजें सिखाई गई कि ये फॉर्मेट होता है, इस तरह से आपको लिखना होता है। और फिर धीरे धीरे उन दोनों शोज के लिए करीब 25 कहानियां मैंने लिखी और उसमें मैं सीखी कि क्या ऑडियो का फॉर्मेट होता है। आज स्टोरी टेल जैसे बड़े प्लेटफॉर्म पे मैं कहानियां ऑडियो के लिए लिख के कमाने के बारे में सोच सकती हूँ। अगर मैं साल में 2 कहानियां 3 कहानियां भी उनके लिए देती हूँ तो मुझे अच्छा खासा पैसा मिल सकता है। तो ये हम धीरे धीरे सीखते हैं। 2013 से शुरू हुआ, 2021 आ गया है, अब मैं ऑडियो के कुछ प्लेटफॉर्म्स के लिए कहानियां लिख सकती हूँ। तो ये एक तरीका होता है जो आप उसमें जाते हैं और धीरे धीरे सीख रहे होते हैं। नहीं, वो तो जैसे आप अपनी जर्नी के बारे में बता रही हैं तो उसमें काफी कुछ जो है समझ में आ रहा है हमें, क्योंकि हिंदुस्तान जैसे देश में तो राइटिंग से पैसा कमाना ये तो एक जो है ना फिनोमेना ही था। ये अब सोशल मीडिया में ऐसी बातें आई हैं, नहीं तो अगर कोई कहता है कि मैं राइटर हूं तो वो कहते हैं कि वो तो चलो ठीक है, ये बताओ काम क्या करते हो। एग्जैक्टली, हमसे भी कई बार ये पूछा जाता है कि राइटर हो तो ठीक है, कवि हो ठीक हो, लेकिन काम क्या करते हो, कमाते कैसे हो। हाँ, कमाते कैसे हो, कहानी या कविता से तो घर परिवार नहीं चलेगा। वो है, लेकिन इसमें एक बात जो उबर के सामने आ रही है मुझे लगता है जो स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा जरूरी रहेगी कि इसमें मौलिक लेखन जो है वो सबसे ऊपर है। अगर आपके पास अपनी मौलिक विचारधारा, मौलिक विचार और उसको प्रेजेंट करने का तरीका नहीं है तो आप इसमें आगे नहीं बढ़ सकते। आप क्या कहती हैं इस बारे में? मैं पूरी तरह से सहमत हूँ, क्योंकि मैंने जब लिखना शुरू किया और आज 10 सालों बाद भी मैं जो कुछ भी लिख रही हूँ वो मेरा देखा भोगा जिया या आसपास के भी बना रही हूँ, तो वो कहीं से ना कहीं से उसकी इंस्पिरेशन भी अनुभव से आई है। किसी मेरे अनुभव ना सही, किसी और के अनुभव सही, लेकिन उन्हें मैंने देखा। तो आपको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि आप जो लिख रहे हैं वो किस चीज से इंस्पायर है। आपने कोई एक किताब पढ़ ली और सोचा कि मैं भी ऐसी किताब लिख देता हूं, तो उससे काम नहीं बनेगा। आपको ये समझना पड़ेगा कि आपकी लिखने की जरूरत क्या है। मेरी लिखने की जरूरत थी सोसाइटी, क्योंकि मैंने सोसाइटी के बहुत अलग अलग चेहरे देखे थे। बहुत छोटे छोटे गांव में रही थी पिताजी की नौकरी की वजह से, जो फैमिली बैकग्राउंड था उसमें भी बहुत ज्यादा प्रिविलेज फैमिली बैकग्राउंड नहीं था। तो ऐसी बहुत सारी चीजें थी जो हमने सोसाइटी की देखी और हम उनसे लड़ना चाहते थे। हम चाहते थे कि ये चीजें बदल जाएं, ये चीजें गलत हैं, ये चीजें ऐसी नहीं होनी चाहिए, लड़कियों के मामले में ऐसी नहीं होनी चाहिए। मैं अगर 12th में पढ़ती थी और बॉयज के साथ सुबह सुबह फुटबॉल खेलने जाना चाहती थी, बॉयज का जो स्टेडियम में क्लासेस चलती थी, तो मोहल्ले की आंटियों को ऑब्जेक्शन हो जाता था कि 16 साल की लड़की को तुम कैसे लड़कों के साथ फुटबॉल खेलने सीखने भेज देते हो। तो ये ऐसी चीजें थी जो भले ही हमारे पेरेंट्स ना सोचें लेकिन सोसाइटी अफेक्ट करती है उनको,
उनको बताती है कि नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए, भाई नहीं था तो उसके लिए जीवन भर अलग अलग तरह की चीजें देखी, झेली, सुनी, और बहुत सारी चीजें ऐसी होती थी जो भाई कर सकता है, सोसाइटी ऐसा मानती है कि लड़की नहीं कर सकती है, तो वो चीजें भी थी। तो मैं इनके अगेंस्ट लिखना चाहती थी कि मैं जो जी रही हूँ या मैं अपने आसपास जो देख रही हूँ मैं वही लिखूंगी, क्योंकि मैं उससे ही अपनी भावनाओं से ही लोगों को जोड़ सकती हूँ। मैं कुछ भी ऐसा लिख के जो मैंने जिया या देखा ही नहीं, जो मेरा है ही नहीं, उससे मैं लोगों को जोड़ कैसे पाऊंगी? वो तो कम्प्लीटली फिक्शन होगा, वो तो कम्प्लीटली बनावटी होगा, और बनावटी चीजों से आप बहुत देर तक अपने रीडर्स को जोड़ के नहीं रख सकते। आप जो लिख रहे हैं, भले ही आप पॉलिटिक्स पे लिख रहे हो, भले ही आप किसी चीज पे लिख रहे हो, आप सिर्फ पढ़ के नहीं लिख सकते, आपको उसमें अनुभव की भी जरूरत होगी। सिर्फ किताबें पढ़ के लिखना शुरू नहीं कर सकते, आपको वो जीना भी पड़ेगा, आपका जिया, देखा, भोगा, समझा, दुनिया घूम के जाना। मैंने अभी तक 3 देश देखे हैं, उन 3 देशों में स्त्रियों की क्या स्थिति है, उनके बारे में जब मैं लिखना चाहूंगी तो वो मैं सिर्फ किताबों में पढ़ के शायद उतना अच्छा ना लिख पाऊं। अब जबकि मैंने वहां जाके देख लिया है, उन स्त्रियों की स्थिति देखी है, वहां जाकर उनसे मिली हूं, तो मैं करीबी से, गहराई से उन चीजों के बारे में लिख सकती हूँ। तो मौलिकता 100% बहुत जरूरी है, इससे आपकी प्रेजेंस लॉन्ग टर्म में बनी रहती है, क्योंकि आप जो भी लिख रहे हैं ना वो आपका अपना है, आपने किसी से लेकर नहीं लिखा, और अपना हमेशा अपना ही रहता है, आप लंबे समय तक उस चीज को चला सकते हैं। जैसे आपने अंकिता मैम वो लेफ्ट हो गए हैं, शायद कोई नेटवर्क इशू हुआ होगा, अभी जुड़ जाते हैं मैम दोबारा। आप सभी का स्वागत है, दीप माला है, शैलजा जी हैं, और मुझे हमारे कॉलेज से आप सभी का स्वागत है। आप इस प्रोग्राम में जुड़े हैं हमारे साथ, तो मैं चाहूंगी कि आप सभी भी इनसे कुछ ना कुछ बात करें, खासतौर पे स्टूडेंट्स भी करें, आप लोग भी करें। जो स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो कुछ पूछना चाहते हैं, अभी जुड़ जाएगा, नेटवर्क है इसका, यही है कि इसके जो है कई बार बीच में ये तार जो है हमारी जुड़ नहीं पाती इससे। अगर कुछ स्टूडेंट्स पूछना चाहते हैं तो वो अभी जैसे ही ज्वाइन होगा तो आप पूछिए प्लीज। हाँ जी मैम, आपने बहुत अच्छा व्याख्यान दिया, सुन के हमें बहुत अच्छा लगा और बहुत प्रेरणा मिली कि आजकल की जो लड़कियां हैं वो कहीं भी पीछे नहीं है, चाहे वो गांव की हो या शहर की हो, सभी अपना हक लेने के लिए बिल्कुल उनको आता है हक लेना। और दूसरे देशों में भी क्या स्थिति है हमें इसके बारे में भी पता लगा, आपने बहुत अच्छे से अपनी बात रखी, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू हरदीप जी। हेलो अंकिता जी, मैं आपको ही मैसेज डाल रही थी। हाँ, शायद डिस्कनेक्ट हो गया था। हाँ जी हाँ जी, तो स्टूडेंट्स जो हैं आपसे कुछ ना कुछ पूछना चाह रहे हैं, हमारे कॉलेज के बहुत सारे टीचर भी हैं यहाँ पर, वो बिल्कुल कुछ बिल्कुल बात करना चाहते हैं आपकी जर्नी को लेकर। जी जी, अभी हरदीप जी आपके बारे में बात कर रही थी तब, उस वक्त आप यहाँ पर नेटवर्क के कारण शामिल नहीं थी। जी जी जी। अच्छा, आपने जैसे ये कहा, बताया था कि आप लोक संस्कृति पर, जो देहाती लोक संस्कृति है उस पे भी आपने ब्लॉग वगैरह बनाए हैं, तो उस बारे में कुछ रोशनी डालें।
मैं असल में जहाँ रहती हूँ ये छत्तीसगढ़ का बहुत अंदरूनी इलाका है, सतपुड़ा माउंटेन रेंज में आता है ये, और ये आदिवासी इलाका है मोस्टली, और झारखंड उड़ीसा बॉर्डर पे है। मतलब मेरे घर से पीछे जंगल ही जंगल हैं, और अगर मैं जंगलों में थोड़ा अंदर चली जाऊं 10-20-25 किलोमीटर, तो एक तरफ जाऊंगी तो झारखंड शुरू हो जाएगा, एक तरफ जाऊंगी तो उड़ीसा शुरू हो जाएगा, ऐसा एरिया है ये। और ये पूरा आदिवासी एरिया है। तो मैं बचपन से, क्योंकि गांव से बहुत ज्यादा जुड़ाव रहा है मेरा, रही भी हूँ उस माहौल में, जी भी हूँ अलग अलग जगह। वनस्थली से जब मेरी एजुकेशन हो रही थी तो वो भी वनस्थली में जो वर्कर्स होते थे वो भी राजस्थानी गांव के लोग ही आते थे, फिर और भी जितनी जगह रही। तो मुझे लगता है कि गांव को लेके हमारी वर्तमान सोसाइटी में एक मेंटालिटी बन गई है कि गांव मतलब है बुराई होगा, वहां फैसिलिटीज नहीं होंगी, वहां लोग अच्छे नहीं होंगे, गंवार होंगे, उनको कुछ आता ही नहीं होगा, और ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो गांव को लेके जो डिफरेंस है शहर और गांव का वो बढ़ता ही जा रहा है, ऐसा मैंने फील किया। आज हम गांव में रहते हैं, मेरा जो एड्रेस है वो ग्राम गम्हरिया है, लेकिन मैं और मेरे हस्बैंड यहाँ जो रह रहे हैं, हम दोनों एमटेक हैं, वो विदेश में बेल्जियम में वहाँ की गवर्नमेंट रिसर्च लैब में 2 साल रिसर्च साइंटिस्ट रहकर आए हैं और अब यहाँ काम कर रहे हैं, और मैंने भी एमटेक किया है, रिसर्च एसोसिएट रह चुकी हूँ। तो गांव में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शहर छोड़कर गांव में आकर बसे हैं क्योंकि उनको यहाँ अच्छा लगता है, उनको सुख मिलता है यहाँ। तो ये हमारी चॉइस होनी चाहिए कि हम शहर या गांव क्यों चूज कर रहे हैं, सुविधाओं की वजह से कर रहे हैं, नौकरी की वजह से कर रहे हैं, या हमारा अपना खुद का मन है। और जब हम यहाँ रह रहे हैं और पहले भी गांव में जब रहते थे तो यहाँ बहुत बहुत भिन्नताएं हैं, बहुत तरह के लोग हैं जिनका रहन सहन हमें अफेक्ट कर सकता है, जिनका कल्चर हमें अफेक्ट कर सकता है, जो बहुत खूबसूरत हैं उनके रीति रिवाज परंपराएं। मैं ये नहीं कहती कि उनकी हर परंपरा को हमें अच्छा ही कहना चाहिए, वो सामाजिक बदलाव के लिए, प्रगतिशीलता के लिए गलत भी हो सकती हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे काम हैं जो वो लोग बहुत अच्छे भी करते हैं, जो हमें उनसे सीखना चाहिए। तो वो जो अच्छे काम हैं और गांव का जो परिवेश है उसको दिखाने के लिए, एज इट इज दिखाने के लिए, हमने देहाती लेखक नाम से एक पेज शुरू किया और उस पर काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला। करीब 11-11,500 लोग उस पर जुड़े हुए हैं हमसे, और उसका यूट्यूब चैनल भी शुरू किया, और उसमें हम कुछ शोज करते हैं अलग अलग, एक अनोखे रिवाज करके शो आता है, उसमें हम गांव देहात यहाँ पे जितने भी रीति रिवाज चलते हैं इनके बारे में बात करते हैं। वो रीति रिवाज गलत भी हो सकते हैं और सही भी, ये डिसाइड करने का काम सोसाइटी का है, हम सिर्फ बताते हैं कि गांव में ऐसा हो रहा है। इसके अलावा एक शो चलता है हमारा कहानियों किस्सों का, जो गांव से रिलेटेड हैं, जो बड़े बड़े राइटर्स ने लिखी हैं या नए राइटर्स लिख रहे हैं, वो कविताएं कहानियां सब कुछ हो सकती है। देहातीलेखक.com करके हमारी वेबसाइट भी है, वहां भी ये सब कुछ पब्लिश होता है। तो उस पर मैं भी वीडियोस बनाती हूँ, मैंने 2 वीडियो बनाए हैं, एक कौन है ये स्त्रियां करके, जो स्त्रियों पर बेस्ड एक पोएट्री फॉर्मेट में वीडियो है, और उसमें गांव की औरतों और उन सबको दिखाया है, और दूसरा मजदूरों के बारे में है। तो इस तरह के वीडियोस हम वहां बना रहे हैं। जैसे अंजू आप कुछ पूछना चाह रही थी, अंजू अंजू अगर यहाँ है तो हमारे कॉलेज से, अंजू बालाजी हिंदी विभाग से। अभी चैट बॉक्स में मैं देख रही थी कि प्रेरणा किरण है, वो एक सवाल पूछ रही थी, अगर वो खुद हैं तो मुझे लगता है कि उन्हें खुद ही पूछ लेना चाहिए। प्रेरणा किरण जी, यस मैम, गुड आफ्टरनून मैम। हाँ आप पूछिए मैम अंकिता जी से। ये मैं क्वेश्चन पूछना चाह रही थी कि अंकिता मैम, आपने शुरुआती अपने दौर में बहुत से संघर्ष को, मतलब आपने झेला है, संघर्ष किया है, तो आपने इतने सारे परेशानियों को एक साथ कैसे सुलझाया, मतलब कैसे उसको मतलब सॉर्ट आउट किया, और इन परेशानियों से लड़ने की प्रेरणा आपको किसने दिया, किस तरीके से मिली, क्योंकि बहुत लोग होते हैं वो डिमोरलाइज हो जाते हैं कभी संघर्षों को झेलने के बाद। ये सवाल मुझसे आज भी पूछा जाता है कि मेरी पहली किताब जब आई 2017 में, तब मैं 9 मंथ्स प्रेग्नेंट थी, ऑलमोस्ट फुल टाइम चल रहा था। 15 फरवरी के आसपास उस किताब की प्री बुकिंग शुरू हुई थी और 10 मार्च के आसपास वो किताब मार्केट में आई थी, और 26 मार्च को मेरी डिलीवरी हुई थी।
तो उस ड्यूरेशन में भी मेरी राइटिंग जारी थी। फिर बच्चा हुआ तो उसके बाद भी मैं लिखती रही, और आज भी मेरा सेकंड प्रेगनेंसी में हूँ, 6 मंथ चल रहा है और मेरा 4 साल का बेटा है, 26 मार्च को 4 साल का हो जाएगा। तो ये सवाल आज भी पूछा जाता है कि आप अभी भी लड़ रही हैं उन सब चीजों से, और आप, क्योंकि हमें लिखने के लिए एक ऐसे मेंटल स्टेट की जरूरत होती है जहाँ पीस हो। दिमाग में अगर शांति नहीं है तो आप उसको सोच कैसे पाएंगे जो आप लिखना चाहते हैं। एक ही चीज है, सिर्फ एक ही लाइन बोलूंगी जो मुझे इंस्पायर करती है, वो ये कि अगर अभी छोड़ दिया तो मैं पीछे छूट जाऊंगी, और अगर मैं 2 साल बाद शुरू करूं। इसे बहुत सारे लोग ये बात बोलते हैं कि उन्होंने अपने टाइम में लिखना छोड़ दिया था, फिर 4 साल बाद शुरू किया। वो उनकी जर्नी है, आई रिस्पेक्ट दैट। मैं ये नहीं कह रही कि उन्होंने गलत किया, लेकिन मैं खुद को वहां नहीं रख पाती, क्योंकि मुझे लगता है कि 4 साल में तो दुनिया बहुत बदल जाएगी। मैं टेक्नोलॉजी की स्टूडेंट रही हूँ, शायद ये कारण है कि मैं उस चीज को उस तरह से देखती हूँ कि अगर आज मैंने जो टेक्नोलॉजी छोड़ दी, 4 साल बाद वो एग्जिस्ट ही नहीं करेगी, कुछ नया आ चुका होगा, और उसको समझने के लिए मुझे 4 साल की जर्नी वापस से करनी पड़ेगी जो मैं कंटिन्यू कर सकती थी। तो शायद टेक्निकल स्टूडेंट होने की वजह से वो चीज मेरे अंदर है कि मैं उन चीजों को छोड़ नहीं पाती, थोड़ा थोड़ा ही सही मैं चलती रहती हूँ कि वो चीजें, वो दौर, वो समय पीछे ना छूट जाए। अगर अभी छूट गया तो इकट्ठे 4 साल का काम करना पड़ेगा। वो कहते हैं ना, बचपन में छोटे थे तो मम्मी रोज होमवर्क करा देती थी, नहीं तो 4 दिन का होमवर्क एक साथ करना पड़ता था। तो मैं वो नहीं चाहती कि मुझे इकट्ठे वो होमवर्क करना पड़े, क्योंकि वहां पहुंचकर भी ये जर्नी के बारे में छोड़कर नहीं लिख पाऊंगी। इसके बारे में तो तब भी लिखना ही पड़ेगा, पर वो वापस से 4 साल को रिवाइंड करना टफ होगा। इसीलिए थोड़ा थोड़ा ही सही करते जाओ, अपने लिए लड़ते जाओ, चाहे इतना सा ही सही, चाहे 1 घंटे भी काम करो, लेकिन करो। क्योंकि अगर आप अभी पीछे छूट गए तो वो चार चार दिन का होमवर्क एक साथ करना बहुत मुश्किल लगता है। बस यही एक चीज है जो इंस्पायर करती है कि छोड़ना नहीं है। अगर करना है ये काम, अगर राइटर बनना है, इस फील्ड में कुछ करना है, पैसे कमाने हैं, आगे बढ़ना है, नाम कमाना है, तो करना है। फिर अगर सोच लिया कि ये करना है तो फिर रेगुलर बेसिस पे ये काम करना ही है, छोड़ना नहीं है उसको। डीमोटिवेट होके क्या मिलेगा? 2 दिन वेस्ट हो जाएंगे, तीसरे दिन फिर लगेगा कि अरे ये काम तो करना था, तो वो 2 दिन का होमवर्क तो बस बढ़ गया ना अपना। तो इसलिए कोई फायदा नहीं है डीमोटिवेट होके। दुनिया को कोई फर्क नहीं पड़ता आपके डीमोटिवेशन से, उनको उससे फर्क पड़ता है कि आप कितना मोटिवेट रहते हैं। तो इसलिए खुद के लिए मोटिवेट रहिए और अपने लिए लड़ते रहिए, थोड़ा ही सही लड़ते रहिए। थैंक यू एक बात, मिल रही है। प्रेरणा, यस मैम। हाँ जी, आपको अपने आपके प्रश्न का जो है उत्तर मिल गया होगा। मैं अंकिता जी ये पूछना चाह रही थी कि जैसे आपने अभी कहा भी कि आप फुटबॉल खेलने जाती थी, तो मतलब घर वालों को तो परेशानी नहीं हो रही, लेकिन आस पड़ोस को परेशानी हो रही है। तो लड़की के लिए ये एक बात जो है शुरू से रही है, चाहे हम कितने भी एडवांस हो जाएं, तो आपको क्या लगता है कि घर परिवार का जो सहयोग है, मुझे लगता है, मैं अपना अगर एक्सपीरियंस कहूँ तो मुझे लगता है कि घर परिवार का सहयोग जो है हमें आगे बढ़ाने में बहुत मदद देता है। अगर हमारे परिवार में शादी के बाद हमें अगर सहयोग मिलता है तो हम और भी आगे बढ़ सकते हैं, उनका जो सहयोग है हमारे बहुत काम आता है। आप इस बारे में अपना एक्सपीरियंस हमें शेयर कीजिए। पूरी तरह सहमत हूँ मैम, क्योंकि इंसान को सबसे ज्यादा अगर कोई बना सकता है तो वो उसकी फैमिली है, और तोड़ सकता है तो वो भी उसकी फैमिली है। हमें बाहर वालों की तानों, बुराइयों और टॉर्चर से उतना फर्क नहीं पड़ता जितनी अपनी फैमिली के टॉर्चर से पड़ता है। ऐसा नहीं था कि मुझे 100% फैमिली सपोर्ट भी मिला। मेरे फादर जो है वो थोड़े से पुराने ख्यालातों के रहे हैं। पहले उन्हें लगता था कि लड़कियों को बस BA MA करा दो, उनकी शादी हो जाए, उनका घर बस जाए, वही ठीक है। ऐसी चीजें जिसको सोसाइटी लड़कियों के लिए नहीं मानती, उनको करके क्या फायदा, फालतू में तुमको लड़ना पड़ेगा। लेकिन मेरी मम्मी जो थी वो हमेशा डटी रहती थी। उनको लगता था कि लड़कियों को हर वो काम करना चाहिए जो वो करना चाहती हैं आत्मनिर्भर बनने के लिए। क्योंकि मेरी मदर जो है वो खुद भी उस टाइम में MA इकोनॉमिक्स से पढ़ी हुई थी, और उन्होंने हैंडबॉल प्लेयर रह चुकी थी वो,
तो वो प्रोग्रेसिव विचारधारा की थी, प्रोग्रेसिव थी लड़कियों के मामले में, और उनको लगता था कि बेटा नहीं है तो क्या हुआ, जो कुछ भी है मेरी बेटियां ही हैं और मैं उनको वो बनाना चाहती हूँ जो वो बनना चाहती हैं। तो मदर का बहुत ज्यादा सपोर्ट था हम दोनों बहनों के लिए, वो एक दीवार की तरह हमारे लिए खड़ी रहती थी, जो कुछ भी आता था वो खुद पर सह लेती थी, हम पीछे खड़े होके आगे बढ़ रहे थे। तो ये सपोर्ट जो होता है ये बहुत जरूरी होता है बेटियों के लिए खासकर, कि औरतें बैठी हुई हैं मोहल्ले की शाम को और वो आपकी बच्ची के बारे में कुछ भी कह रही हैं तो आप उनकी हाँ में हाँ नहीं मिला रहे, आप सुन नहीं रहे, आप उसको डिफेंड कर रहे हैं, और उनका ये नेचर रहा है कि वो फालतू की बातचीत में रही ही नहीं कभी, मतलब मोहल्ले में उतनी बातचीत रखना जितना काम हो, वो जो गॉसिपिंग वाली चीज होती है वो कभी उन्होंने की नहीं, क्योंकि गॉसिपिंग आपको बहुत ज्यादा इफेक्ट करती है, चार लोग अलग अलग चार तरह की बातें कर रहे हैं तो वो आपके दिमाग में जाता है और फिर आप उससे अफेक्ट होते हैं, आप अपने विचारों से उस चीज को नहीं सोच पाते, तो वो गॉसिपिंग में रही नहीं, उनको लगता था कि मैं अपनी बेटियों के लिए जो करूंगी वो बहुत ज्यादा सही होगा। तो मदर का बहुत ज्यादा सपोर्ट था, और बेटियों के लिए फादर का सपोर्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। 2011 में जब मैंने नौकरी छोड़ी तो मेरे फादर बहुत ज्यादा नाराज हुए थे, क्योंकि उनको लगता था कि अच्छी खासी नौकरी थी क्यों छोड़ दी, अच्छा खासा काम कर रही थी क्यों छोड़ दिया, और तब मैंने डिसीजन लिया था कि मुझे मैगजीन चलानी है। मैंने 3 साल तक हिंदी की एक मैगजीन चलाई है जिसमें मैं उसका संपादन उसका प्रकाशन खुद करती थी, और ये काम मैंने अपनी कमाई से किया था, जो पैसे मैंने कमाए थे घर से नहीं लेती थी। तो उस टाइम पे जब मैंने वो डिसीजन लिया तो करीब 9 महीने तक पापा मुझसे नाराज रहे, उन्होंने बात नहीं की कि गलत डिसीजन है, ऐसे नहीं करना चाहिए, क्या रखा है इस पत्रकारिता में, क्या मिल जाएगा तुमको ये मैगजीन निकाल के, और फालतू का टाइम वेस्ट कर रही हो, जिंदगी बर्बाद कर रही हो, ये वो इतने लोगों से मिलना पड़ेगा, इंटरव्यूज के लिए जाना पड़ता था, डिजाइनिंग के लिए खुद डिजाइन करती थी, खुद एडिट करती थी, वन विमेन आर्मी थी, सारा काम खुद ही कर रही होती थी, उसका प्रिंट के लिए देने भी खुद जाना है, प्रिंट से लेके भी खुद आना है, उनको पैक करना है, 30 सिटीज में उनको पहुंचाना है, 30 सिटीज के शॉपकीपर्स तक वो पहुंचानी है। तो वो मेरी फाइट थी, वो मैंने डिसाइड किया था कि मुझे ये काम करना है, लेकिन उस फाइट में कई बार हम अपने लोगों को नाराज भी कर देते हैं, पापा नाराज थे लेकिन मम्मी को मनाने में कम टाइम लगा, उनको मैंने 10 दिन में मना लिया था और वो मेरे सपोर्ट में आ गई थी, तो वो जो नाराजगी थी उसको मुझे बियर भी करना था, क्योंकि अगर मैं उनकी नाराजगी के आगे झुक जाती तो शायद मैं वो लर्न नहीं कर पाती जो उन 3 सालों में मैंने लर्न किया। तो हमारे पेरेंट्स को हमारा सपोर्ट करना चाहिए, ये बहुत जरूरी है, लेकिन अगर हम कुछ सही कर रहे हैं जो हमें लगता है कि जिसके लिए हमारी आत्मा गवाही दे रही है, जो हमें नैतिक रूप से गलत नहीं लग रहा है, जो हमें सामाजिक रूप से गलत नहीं लग रहा है, जो हमारी लड़ाई है, तो उसमें अगर कई बार पेरेंट्स नाराज हो भी जाएं तो उनसे नाराज हुए बिना अपने काम में लगे रहना चाहिए, ये मैं मानती हूँ। कि पापा नाराज थे उनको मनाना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, वही पिताजी जब मेरी वर्ल्ड हिंदी सेक्रेटेरियट से स्टोरी सिलेक्ट होके आई और अखबारों में मेरे बारे में छपा और वो डॉलर का जो चेक आया तो वो अपनी जेब में रख के घूमे कई महीनों तक और हर किसी को दिखाते थे, तो ये मेरी कामयाबी थी कि इतने लंबे समय तक नाराज होने के बाद आज वो उसी बेटी को सराहा भी रहे हैं, क्योंकि उन्होंने देखा कि इसने कुछ गलत नहीं किया, जो किया खुद को बनाने के लिए किया। तो ये दोनों चीजें हमें समझनी पड़ेंगी कि आप नैतिक रूप से गलत मत करें, आप किसी का बुरा मत करें, आप कोई ऐसा काम मत करें जो आपकी आत्मा गवाही ना दे, लेकिन अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो आपकी अपनी लड़ाई के लिए जरूरी है, आपके अपने अस्तित्व को बनाने के लिए जरूरी है, तो थोड़ी बहुत नाराजगी हैंडल की जा सकती है, उससे कुछ प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये मीडिया ने जो है ना हमें कुछ शब्द दिए हैं, जैसे हमारे टाइम में तो ये कूल या चिल मारना ऐसे होता ही नहीं था, पार्टी करना, तो ये जी हमें मीडिया ने उछाल के हमें दे दिए, हमने दे जी दिए। तो जी इसीलिए अभी पिछले दिनों में कुछ सुन रहे हैं टूल किट, ये एक हाँ नया हाँ मोड मीडिया ने हमें दे दिया जिसके बारे में हम सुन रहे हैं। तो जी जी सोशल मीडिया के साथ दो जो वर्ड्स हैं वो भी हमने हमारे सामने आ चुके हैं, एक तो वायरल होना, एक ट्रोल होना। तो आपका कैसे सामना हुआ है वायरल भी होने से और ट्रोल होने से? मैं अभी लेटेस्ट 2 दिन पहले बहुत ट्रोल हुई हूँ मैम,
वायरल होने का तो ऐसा है कि कई बार कुछ ऐसे आर्टिकल्स लिख देती हूँ जो लोगों को बहुत पसंद आता है, तो वो बहुत ज्यादा वायरल हो जाते हैं, शेयर हो जाते हैं। एक बार टोक रही हूँ आपको, उनके कुछ टाइटल आप बता दीजिए जो वायरल हो ज्यादा। जैसे मैंने नेचर पे बहुत कुछ लिखा है। जब केरल में जो फीमेल हाथी की डेथ हुई थी उस हाँ टाइम पे जी मैंने कुछ आर्टिकल्स लिखे थे और वो 2,000-2,500 तक शेयर हो गए थे। और विमेन्स पे मैंने अभी स्त्रियां करके एक कविता लिखी है, वो 100 शेयर हो गए उसके और 1,000 लाइक्स उसके कुछ थे। तो ये चीजें धीरे धीरे चलती रहती हैं। और ऐसे ही कुछ और भी बहुत सारी पोएट्रीज या आर्टिकल्स या 3-4 लाइनर्स होते हैं जो जल्दी वायरल हो जाते हैं, जो बहुत जल्दी ग्रैब कर लिए जाते हैं। तो ये वायरल होने वाली चीज तो 2-3 साल से चल रही है अब, क्योंकि फॉलोअर्स भी अच्छे खासे हो गए हैं, 25,000 के आसपास फॉलोअर्स हो गए हैं, तो वो नॉर्मल हो गया है मेरे लिए। पहले नहीं था, अब नॉर्मल होता जा रहा है। लेकिन वो कहते हैं ना कि हर चीज का सिर्फ पॉजिटिव नहीं मिलता, नेगेटिव भी आपको झेलना पड़ता है। तो जो लोग आपको फॉलो कर रहे हैं उनमें से बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो किसी एक पर्टिकुलर चीज के लिए आप तक पहुंचे होंगे, कि उनको कोई एक चीज आपकी अच्छी लगी होगी तो वो आपको फॉलो करने आ गए। लेकिन जब उनको आप कुछ ऐसा लिख रहे हैं जो उनको नहीं पसंद आ रहा, तो वही फॉलोअर्स आपके ट्रोलर्स बन जाते हैं, क्योंकि आप तो जो लिख रहे हैं वो अपने हिसाब से लिख रहे हैं, आपने कुछ भी उनके लिए हिसाब से नहीं लिखा। लेकिन ऐसा होता है ना कि हम सभी को एक ही चीज पर्टिकुलर पसंद नहीं होती खाने में। किसी को छोला भटूरा पसंद होता है तो किसी को मैगी पसंद होती है। हम छोला भटूरा वाली दुकान पे जा रहे हैं और हमको लग रहा है कि ये हमारे हिसाब से खाना बना रहा है, लेकिन अगले दिन अगर वो कुछ डिफरेंट बना दे तो हम उसको फिर रिजेक्ट भी करते हैं कि ये अच्छा नहीं है, उसने अच्छा नहीं बनाया। तो मेरी राइटिंग जो है वो मैं अपने हिसाब से लिख रही हूँ हर चीज। किसी को कुछ पसंद आता है, किसी को कुछ पसंद आता है, किसी को कुछ पसंद नहीं भी आता है, और जब उनको वो पसंद नहीं आता है तो वो ट्रोलिंग बन जाती है। अभी लेटेस्ट में जो हुआ वो ऐसा हुआ कि ऐसी वैसी औरत और मैं ऐसे मातक की मेरी दो किताबों के कुछ कोट पब्लिशर ने पोस्ट किए थे, और वो कोट जो थे वो बिना संदर्भ के थोड़े मिसलीडिंग लग रहे थे कि ये गलत वो दे रहे हैं। तो ट्रोलर्स ने उनको उठाया और मुझे ट्रोल करना शुरू कर दिया कि ये इस तरह की लेखक हैं, ये उस तरह के लेखक हैं। जब मैंने उनको एक्सप्लेन करना शुरू किया कि ये कहानी की सिर्फ 3 लाइन है, और वो भी राइटर की मेंटेलिटी नहीं है, ये किसी कैरेक्टर की मेंटेलिटी है, इसका संदर्भ अलग है, इसको संदर्भ के साथ पढ़ा जाएगा, तो आप मुझे गलत नहीं कहेंगे, आप उसको पढ़कर देखिए। हालांकि ये पब्लिशर की और राइटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उनको संदर्भ के साथ डालना चाहिए, लेकिन अगर वो बाय चांस संदर्भ के साथ पोस्ट नहीं हुआ तो रीडर की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है कि उसको संदर्भ पूछना चाहिए, और अगर आपको कुछ एक्सप्लेन किया जा रहा है तो उसको समझना चाहिए। लेकिन जब एक्सप्लेन करने के बाद भी कोई नहीं समझ रहा और वो ट्रोलिंग कर रहा है, तो वो एक्चुअल में ट्रोलर्स ही हैं, वो आपको ट्रोल करने के लिए ही बैठे हैं। उनका उद्देश्य बस इतना है कि चलो इस चीज के मजे लिए जाएं, क्योंकि दुनिया मजे ले रही है। तो 2-3 दिन तक वो बहुत खतरनाक वाली ट्रोलिंग मेरी हुई, और उससे मुझे ये समझ में आया कि बेटा अब तुम उस जगह पहुंच गए हो जहां तुमको हमेशा अच्छा ही नहीं मिलेगा, बुरा भी तुमको झेलना पड़ेगा। जैसे हमारे एक विभाग में, हमारे कॉलेज में जो है पत्रकारिता विभाग भी है, तो उसमें जो बच्चे जुड़े हुए हैं वो कुछ ना कुछ जैसे आर्टिकल लिखते हैं या कुछ वीडियो बनाना चाहें या कुछ इस तरह का ब्लॉग लिखना चाहें, तो आप उनके लिए क्या संदेश देंगी, उन्हें कैसे मार्गदर्शन कुछ दें आप उन्हें? मैंने जैसे पहले कहा कि आपको ना सबसे पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका उद्देश्य क्या है, आप किस चीज को लंबे समय के लिए ले जा सकते हैं। आप आज इंस्टेंटली किसी चीज से इफेक्टेड होकर, इन्फ्लुएंस होकर बना लें और फिर 4 दिन बाद आपको लगे कि अब आगे क्या, सब्जेक्ट ही नहीं बचे मेरे पास, बोलने के लिए नहीं बचा मेरे पास, तो वो लंबा नहीं चल पाएगा। आपको पहले शांति से बैठकर ये समझना पड़ेगा कि आप किस चीज को बहुत लंबे समय तक ले जा सकते हैं। ऐसे कौन से सब्जेक्ट्स हैं जो आपको बहुत लंबे समय तक, जिसमें आपकी दिलचस्पी बनी रह सकती है, जो आपको बहुत लंबे समय तक इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, तो आपको वो पहले खुद से बात करनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा उसको। उसके बाद आप छोटा छोटा लिखना शुरू करिए, उस सब्जेक्ट पे जो काम हो चुके हैं
उनको पढ़ना शुरू करिए, जो काम हो रहे हैं उनको पढ़ना भी शुरू करिए, अपने आसपास उस सब्जेक्ट से रिलेटेड कंटेंट को खोजिए, तो उससे आपको ये समझ में आएगा कि इतना हो चुका है, अब इससे अलग मैं क्या कर सकता हूँ। क्योंकि जो हो चुका है या जो हो रहा है आप भी वही करेंगे तो लोग आपको क्यों पढ़ेंगे, वो आपके पास क्यों आएंगे, आप क्या नया दे रहे हैं उनको। सबको कुछ ना कुछ नया चाहिए, मार्केट में रोज नया ट्रेंड आता है, आपको एक नया ट्रेंड चाहिए, लेकिन आपका वो ट्रेंड इतना स्टेबल हो कि वो लॉन्ग टर्म तक आपको बेनिफिट्स दे पाए। यही सजेशन है कि पहले खुद से बात करें, समझें कि आप किस चीज को, किस विषय को, किस शैली को, किस तरीके को लंबे समय तक ले जा सकते हैं। मुझे लगता है जो स्टूडेंट सुन रहे होंगे उन्हें इनसे जो है ये जो टिप्स अंकिता जी ने दी है उससे काफी फायदा हो सकता है। मैं ये सोच रही थी अभी कि जो तो आपने अपना बायोडाटा वगैरह दिया था हमें, तो उसमें तो पता चला कि आप लेखिका हैं, आप ब्लॉगर हैं, तो आप बातचीत करते हुए तो और कितनी जो है परतें हमारे सामने खुलकर आ गई हैं कि आपने गीत लिखे, आप कविता लिखती हैं। तो मैं चाहूंगी अगर आपको याद हो तो कुछ गीत या कविता हमारे श्रोताओं के साथ साझा कीजिए। कविता एक मेरी है, मैं आपको वो सुनाती हूँ। मुझे पूरी तो एग्जैक्टली याद नहीं रहती है, लेकिन मैं उसको खोज के सुना सकती हूँ। हाँ जरूर। एक मिनट दीजिए बस जी। जो गीत मैंने लिखे थे उनमें से एक गीत जो है वो इंडिया का सबसे बड़ा फ्लैश मॉब भी बना था 2011-12 में, और उस गीत को लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में भी सिलेक्ट किया गया था। और वो जो गीत है वो जिस फिल्म के लिए बना था, वो फिल्म तो हालांकि रिलीज नहीं हो पाई, उसकी एक्ट्रेस की भी डेथ हो गई थी, लेकिन वो जो गीत है वो काफी इंस्पायरिंग रहा था और उस टाइम पे काफी न्यूज मीडिया में आया था। और वो हमने बनाया था मुंबई के लोगों को इंस्पायर करने के लिए, क्योंकि उस टाइम तभी तभी मुंबई में आतंकवादी हमला हुआ था और लोग अपने आसपास की चीजों से बहुत डर गए थे, तो उसके बोल भी वैसे ही थे जो लोगों को इंस्पायर कर सकें, और वो बनाया भी वैसे ही था। बहुत गेटवे ऑफ इंडिया पे गवर्नमेंट से परमिशन लेके करीब 40,000 लोगों ने उसमें पार्टिसिपेट किया था और काफी बड़ा शो बना था वो। मेरी एक कविता है स्त्रियां, कौन है ये स्त्रियां, ये उसका टाइटल है, और ये काफी वायरल हुई थी, और ये इस तरह से इस हद तक वायरल हो गई थी कि मुंबई के लॉयंस क्लब में किसी पोइटेस ने इसको मेरे नाम के साथ कवि सम्मेलन में पढ़ा भी था, तो मेरे को नहीं पता था कि ऐसा हो चुका है। फिर वहां से किसी व्यक्ति ने मुझे खोज कर वो वीडियो वगैरह भेजा और बताया कि ये कविता हमने कविता कोश से पढ़ी है आपकी और हमें पता चला है कि आपने लिखी है, तो वो उस लेवल तक वायरल हो गई थी कि मुझे भी नहीं पता कि वो किस किस के पास किस किस नाम से पहुंच चुकी होगी। उसका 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 एक व्लॉग भी हमने देहाती लेखक पे बनाया है, एक वीडियो बनाया है, और वो कविता क्या है वो मैं आपको सुनाती हूँ। मैंने सबसे पहले कविताएं लिखनी ही शुरू की थी, मतलब कविताएं ही वो चीज है जिसने मुझे आगे आगे बढ़ाया, उन्हीं से लिखना शुरू किया था। अब वो लिखना बहुत कम हो गया है, अब आर्टिकल्स वगैरह ज्यादा रहते हैं, लेकिन सबसे पहला वही था। ये आपका नहीं, मुझे लगता है हर एक लेखक का यही होता है कि वो सबसे पहले जो है
काव्य पंक्तियां ही लिखता है। हाँ सही कह रही हैं आप, क्योंकि वो लेखक जो मन से बनता है वो शायद मन की बात लिखने के लिए ही काव्य पंक्तियों को चूज करता है। बिल्कुल। हाँ ये है वो स्त्रियां जो पढ़ना चाहती हैं राजनीति और अर्थशास्त्र भी, मगर सिमट जाती हैं सुशील मसालों से पेट, सुंदर आलेपों से तन और सभ्य आचरण से घरों को भरने की किताबों में। स्त्रियां जो बनना चाहती हैं सोलो ट्रेवलर या महज टूरिस्ट भी, मगर सिमट जाती हैं सासरे से मायके तक की रेल में और छुट्टियों में जो मिलती हैं बतौर रिश्तेदारों या फैमिली वैकेशंस के नाम पर। स्त्रियां जो बोलना चाहती हैं हर मजहबी गैर मजहबी लड़ाई और दंगे फसादों पर भी, उठाना चाहती हैं सवाल संस्कारों और धर्म ग्रंथों पर, मगर सिमट जाती हैं छठ करवा चौथ और वट वृक्षों से लिपटी लाल डोरियों में। स्त्रियां जो लेना चाहती हैं अवकाश सिर्फ सोचने समझने और लिखने के लिए, जीना चाहती हैं उस एकांत को जिसे महज पढ़ती हैं काल्पनिक किताबों में, मगर सिमट जाती हैं महावारी की छुआछूत, पूजा घर और रसोई की देहरी, कमरे में पति से अलग मिले बिस्तर और बर्तनों पर लपेटी जा रही राख तक। स्त्रियां जो मिटाना चाहती हैं अपने माथे पर लिखी मूर्खता, किताबों में उनके नाम दर्ज चुटकुलों और इस चलन को भी जो कहता है यह तुम्हारे मतलब की बात नहीं, मगर सिमट जाती हैं मिटाने में कपड़ों पर लगे दाग, चेहरों पर लगे दाग और चुनरी में लगे दागों को। स्त्रियां जो होना चाहती हैं खड़ी चौपालों पान ठेलों और चाय की गुमटियों पर, करना चाहती हैं बहसें और निकालना चाहती हैं निष्कर्ष, मगर सिमट जाती हैं निकालने में लाली लिपस्टिक कपड़ों और जेवरों के दोष। कौन है ये स्त्रियां? क्या ये सदियों से ऐसी ही थीं या बना दी गईं? अगर बना दी गईं तो बदलेंगी कैसे? बदलेंगी मगर सिर्फ तब जब वे खुद चाहेंगी बदलना, सिमटना छोड़कर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे अंकिता जी। मुझे लगता है मैंने ये कविता कहीं पढ़ी है, मुझे हाँ ध्यान नहीं आ बेशक रहा पढ़ी है। थी हाँ क्योंकि ये बहुत वायरल हुई थी। हाँ ये मैंने जब आप सुना रही थी तो मुझे ध्यान में आया कि मैंने इसको कहीं पढ़ा है। तो आपने तो जो है ना इसमें सिद्धांत और व्यवहार दोनों ही डाल दिया, क्या करना है क्या बना दिया गया है। और उसमें वही जी उभर के बात आई कि जब तक हम खुद बदलना नहीं चाहेंगे हमें कोई नहीं बदल सकता। बिल्कुल। और ये कविता आप यकीन नहीं करेंगे, ये कविता मैंने शायद 2018 में लिखी थी, और ये मैंने तब लिखी थी जब मैं सब्जी पका रही थी, और सब्जी पकाने के बीच का जो समय होता है ना, जब हमें वेट करना होता है कि थोड़ी पक जाए, थोड़ा देखना होता है, तो जो बीच बीच के मिनट्स मिलते हैं कि 2 मिनट देखना है 5 मिनट देखना है, तो उस टाइम में मैंने ये कविता लिखी थी, तो वो मेरे भाव जो है वो उसी से कहीं ना कहीं कनेक्टेड है। मतलब सब्जी के साथ साथ कविता भी पक गई और वो एक हाँ बहुत अच्छी कविता बन के हमारे सामने आ गई। तो जी। बहुत अच्छा रहा आपके साथ, आपने बहुत कुछ अपने अनुभव हमारे साथ जो है सांझे किए, और मुझे लगता है कि सिर्फ हमें नहीं, विद्यार्थियों को नहीं, हमारे कॉलेज के और भी जो प्राध्यापक हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन्हें भी बहुत अच्छा लगा होगा आपके अनुभव सुन के। तो मैं अभी भी चाहूंगी कि अगर कोई कुछ पूछना चाहता है अंकिता जी से तो प्लीज वो अपना सवाल जो है पेश कर सकता है, कुछ भी अगर आप लोग पूछना चाहते हैं तो। सोशल मीडिया ने जो है ना श्रोता अच्छा बना दिया, मुझे लगता है बोलने की बजाय चुप चुपके से सुनना जो है ज्यादा प्रेफर करते हैं। जी। तो बहुत अच्छा रहा अंकिता जी, आपने समय निकाला हमारे लिए, हमारे कॉलेज के लिए, हमारे विद्यार्थियों के लिए। और थैंक अब यू मैम। मुझे जिस हिसाब से आप बता रही हैं उस हिसाब से तो लगता नहीं कि आप सोते हुए भी आराम से सोती होंगी, कुछ ना कुछ सोचती रहती हैं, करती रहती हैं, कभी इतना सही कुछ कह रही जो हैं है आप, सही कह रही हैं सामने आप। आता है। हाँ
हाँ बिल्कुल, जब दिमाग जो है ना वो, मैं बोलती कम हूँ, जब सेशंस वगैरह होते हैं, लेक्चर होते हैं, तभी ज्यादा बोलती हूँ। वैसे ज्यादातर टाइम मैं चुप रहने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि वो फैमिली में रहते हुए ना आपको अपने लिए एक्स्ट्रा टाइम खोजना थोड़ा टफ होता है। तो जो टाइम है उसी को कैसे मैनेज किया जाए, वो मैंने सीखा कि चुप रह के मैनेज किया जा सकता है। चुप रह के आप उस टाइम को सोचने में लगा सकते हैं और अपने दिमाग में उस चीज को पका सकते हैं जो आप लिखना चाहते हैं। फिर जैसे ही टाइम मिलता है, रात को बेटा सो जाता है, खाना वाना, हम लोग जैन है तो खाना भी जल्दी खत्म हो जाता है, रसोई हमारी 6:30-7 बजे तक बंद हो जाती है। तो उसके बाद जो टाइम मिलता है वो दिन भर में सोचा हुआ फिर मैं आराम से 2 घंटे में उसको लिख लेती हूँ। तो दिमाग में हर समय कुछ ना कुछ चल रहा होता है। बहुत अच्छा रहा, हम कोशिश करेंगे कि आगे फिर इस तरह का कोई ना कोई सिलसिला बने, और तब तक आपकी और भी उपलब्धियां आ जाएंगी हमारे सामने, जी तो वो भी आप हमारे साथ शेयर करेंगी। तो अब जी मैं गुजारिश करूंगी शोभिका मुकल जी से कि वो वोट ऑफ थैंक्स। शोभिका मुकल जी, थैंक यू जसविंदर मैम। ऑन बिहाफ ऑफ एसजीएनबी खालसा कॉलेज जेंडर सेंसिटाइजेशन ग्रुप, आई टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू थैंक अंकिता जैन। एट अ वेरी यंग एज शी हैज ऑलरेडी अकम्प्लिश्ड मेनी फेदर्स इन हर कैप, एंड आई विश हर ऑल द वेरी बेस्ट, इंक्लूडिंग हर second pregnancy, which she just shared with us. I wish her a healthy baby. With that, also wish that she writes and blogs and is in connection with our college. I thank Dr. Jaswinder Bindra to give her this invitation and bring her on this platform today. I also thank Dr. Geeta Lakhanpal, who was with us, is with us right now, and has been instrumental in waking me up, though I am the convener, and for whatever reason could not, organize any function earlier. But she's the one who has been, the brain behind and forcing us. And I'm happy that it said, the beginning if done well, half is done. So today we have started with on a very good note, and I'm sure it will carry on further. I thank each and everyone, Sabilata and others in my team, who have, though Sabilata herself is not very well right now, but her enthusiasm is to be, captured and copied by each one of us. She is still working very hard behind the scenes. Also the other IQAC members, since it's a joint venture. So thank you everyone. I'm very happy to not only see my young students who are here, but also a young faculty members, both men and women, both male and female. To name a few, Bhavna, Priyanka, Hardeep and others. Yes, this is the time for you all to think for maybe a diversion in your career, a new career, or maybe something which you can carry on with what you are doing. As I was just listening to Ankita, she also has been, though not for more than a year, a lecturer in a college in Bhopal. It is commendable, Ankita, that aapne वनस्थली जैसी जगह पे कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग करने के बाद ये काम किया। माँ बाप के साथ थोड़ी बहुत नोक झोंक रही, मालूम नहीं मुझे अब पति के साथ है कि नहीं है। आई अगेन थैंक ईच एंड एवरी पार्टिसिपेंट। एट वन पॉइंट वी वर अराउंड 40 पीपल, एंड आई एम श्योर जैसे जैसे समा बंधेगा हम लोग और इस हफ्ते आगे चलते जाएंगे। आई ऑल्सो टेक दिस अपॉर्चुनिटी अंकिता टू इन्वाइट यू टू बी लिसनर। आप कह रही थी कि आप बहुत अच्छी लिसनर हैं, तो आप प्लीज कल के बाद जो और 5 दिन हमारे प्रोग्राम रहेंगे, आप हमारे साथ जुड़ी रहिए एज अ लिसनर। एंड वंस अगेन थैंक यू फॉर द टेक्निकल टीम, थैंक यू ईच एंड एवरी स्टूडेंट, स्टाफ मेंबर,
to be here. And thank you so much, Ankita, for sharing your experience. And all the very best from not only my side, not only from my committee, but also from my college. Thank you. थैंक यू सो मच मैम. मैं वाकई मुझे सुनना बहुत अच्छा लगता है और मैं मेरा सौभाग्य होगा कि मैं इससे जुड़ूं और सुनती रहूं. लेकिन वही है कि जब आप परिवार में रह रहे होते हैं तो आपको बहुत सारी चीजें देखनी होती है. मेरी सगी ननद की शादी है 3 मार्च को और कल से हमारे यहाँ प्रोग्राम्स शुरू हो रहे हैं. कभी सगाई का गीत होगा, कभी पीला चावल होगा, कभी मेहंदी होगी. तो आज भी मैं ये 2.5 घंटे यहाँ लेकर आई हूँ ना, ये मैंने चुराने पड़े हैं मुझे, क्योंकि जब सगी ननद की शादी हो तो घर में बहुत सारी चीजें होती हैं और ये बिल्कुल एंड टाइम है. अब 28 का महीना है फरवरी और हम लोग को बाहर जाके शादी करनी है, तो वो सब अभी घर में